में यूज होगी मुझे लगता है कि जितेंद्र आवाड एक राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के नेता है विधायक भी है और वो मतलब खुद को बहुत ही अच्छा अलग अलग प्रदर्शन करके मतलब तो लोगों के सामने आना चाहते हैं, लेकिन गलत तरीके से लोगों के सामने आना ठीक नहीं है पहाड़ में जाकर मनुस्कृति का दहन बाबा साहब ने किया था ये बाबा साहब नहीं है लेकिन वो मतलब ये दिखाने का प्रयत्न करते हैं और ये करते करते उन्होंने बाबा साहब का फोटो फाड़ दिया है ऐसे बाबा साहब अम्बेडकर जी को फोटो फाड़ने वालों को हमारा समाज बुखाट रहेगा इसी तरह का जो गलत काम करते हैं इस घटना का मैं निषेध करता हूं आज भूमि में रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया की तरफ से उनके खिलाफ प्रदर्शन भी है और पूरे महाराष्ट्र में मतलब रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया के लोग रस्ते में आकर इनका निषेध करेगी और जितने अवार्ड पर कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए उनके ऊपर अट्रोसिटी एक्ट का गुना लगाकर उनको फौरन अरेस्ट करना चाहिए ये हमारी मांग है और पूरे राज्य में आरपीआई की तरफ से बहुत कड़ा कटानकोर हो जाएगा जितेन्द्र आवाड जो है राष्ट्रवादी कांग्रेस से नेता है राष्ट्रवादी कांग्रेस आमदारी है आणि स्वतःला आंबेडकरवादी याचा त्यांचा अनेक वेळेला प्रयत्न असतो परंतु त्यांनी अत्यंत गंभीर अशा पद्धतीचं काम केलेलं आहे मनुस्मृति बाबासाहेबांनी जाळली होती महाडमध्ये पण हा काही बाबासाहेबांना नाही आहे त्यामुळे जितेंद्र आव्हाड यांनी अशा पद्धतीचा आगावपणा करणं अत्यंत अयोग्य होतं आणि ते मनुस्मृती जाळता जाळता त्यांनी बाबासाहेबांचा फोटोपाटलेला आहे अशा नालायक माणसाला मोठी शिक्षा झाली पाहिजे बोल रहा है जितेंद्र रावती कठोर कार्रवाई वाटक रिपब्लिकन पक्ष जो होती है राज्यभर विरोधा मधे कठोराज पद्धति आंदोलन हो रहा है उसके ऊपर कांग्रेस ने सवाल उठाए हैं इलेक्शन कमीशन को लेटर लिखा है कहा इलेक्शन कमीशन पे ये कोर्ट का कंडक्ट है किस तरह से देखते लगता है कि कोड ऑफ कंडक्ट है लेकिन वहाँ मेडिटेशन करना ये कोई मतलब कोड ऑफ कंडक्ट के विरोध में बिल्कुल नहीं है प्रधानमंत्री जी मतलब कन्याकुमारी जा रहे हैं जहाँ विवेकानंद रॉक है और जहां तीन समुन्दर है तीन समुन्दर का जो पानी है एक दूसरे में मिक्स होता है और कन्याकुमारी देश का एक बहुत ही मतलब इम्पोर्टेंट शहर है इसीलिए मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री को मेडिटेशन करने के लिए जाने का पूरा अधिकार है इलेक्शन अभी हो चुकी है और कोड ऑफ कंडक्ट में इसमें कोई प्रॉब्लम आना बिल्कुल ठीक नहीं है अपोजिशन तो वाले जो भी मोदी जी करते हैं उसके खिलाफ उनकी बयानबाजी होती रहती है और वो मेडिटेशन करने के लिए जा रहे तो आप भी जाइए आपको मेडिटेशन करने के लिए जाने का है तो आप भी चाह सकते हैं लेकिन प्रधानमंत्री जी ने जो निर्णय लिया है तो सही निर्णय है वो अपने मन को शांति प्राप्त करने के लिए और देश को मतलब विकास की दिशा आगे बढ़ाने के लिए वो वहाँ तीन दिन वहाँ मतलब मेडिटेशन न करेगी और देश को दो हजार सै सैतालीस तक कितनी ऊंचाई पर पहुंचाना है उसके लिए वो मतलब वहां चिंतन करेंगे तो एक बहुत अच्छी बात है और प्रधानमंत्री जी के निर्णय का स्वागत करते हैं और विरोधी दलों का जो विरोध हो रहा है ये पॉलिटिकल है और उस विरोध से हम कोई बिल्कुल हो नहीं है ममता बनर्जी ने कहा कि प्रधानमंत्री जा रहे हैं तीन दिन के दौरे पे मेडिटेशन करने तो कैमरे क्यों साथ में ले जा रहे हैं ये सवाल उठाया है नहीं हाँ। कैमरे क्यों साथ रहे कैमरे तो होते हैं मतलब मेडिटेशन के लिए जा ही रहे हैं तो कैमरा तो जो मेडिटेशन करने वाले हो तो कैमरा होता है वहाँ वो भी कैमरा लेकर जाइए और उनको नए कैमरा लेकर जाना है घूम ले जाइए लेकिन क्या करना है ममता बनर्जी के कौन होती है उनको बताने वाली मीडिया कैमरा मिल जाए मेडिया तो मीडिया तो मीडिया तो रहता है मीडिया तो वो रहता नहीं एक कैमरा होता एक है एक फोटोग्राफर होता है वो पूरा मीडिया को तकलीफ नहीं दी जाती है